ओवरव्यू आपको दिखा रहा हूँ क्या सीन। हाँ भाई, पानी कैसा है? यार बहुत ठंडा है, फ्रिज वाले से जैसा है। अच्छा, हैंड पंप का पानी ऐसे ही होता है। हाँ यार बिल्कुल बिल्कुल। ये देखें आप। ये दिखाओ ना भाई। हर घर में एक ट्री लाजमी होता है। ये दिखाओ भाई। हेलो गाइस, हाउ आर यू। मैं अब आपको अपने गांव में जो घर हैं वो आपको दिखाना चाह रहा हूँ, तो जुड़े जुड़े रहिए भाई। ऐसे हमारे गांव में ऐसे घर हॉरर बहुत हैं जिसमें कुछ भी नहीं होता। बहुत यार पहले ये छोड़ चुके हैं गांव, तो उसके लिए ये इस तरह से हैं। बाकी कुछ घर हैं जो आबाद हैं। यहाँ पे बरसात हुई है तो पाँव मेरा दब रहा है यहाँ पे नीचे, ख्याल से जाना पड़ेगा। ये देखें, तो ये आप देख सकते हैं, ये बारिशों में गिर गया था। और यहाँ पे जो कचरा वगैरह है वो सब यहाँ पे है। ये ड्रेनेज सिस्टम जा रहा है। और ये रहा एक कमरा जो पहले ऊपर हुआ करता था, अब नीचे हो गया। बोल जा। तो ये हो गए जी थोड़े से पुराने घर। मेरा घर वो रहा सामने जो पिछले व्लॉग में वहाँ पे बकरा टंगा हुआ था, वो यहाँ पे। देख लिया आपने, यहाँ पे बकरा टंगा हुआ था। और यहाँ पे मैंने व्लॉग शूट की थी, जो वाटर पार्क की थी, जो बच्चों ने यहाँ पे खेला। एक घर ये भी है, यहाँ पे हमारे बड़े रहते थे। अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। मैं खुद डर रहा हूँ भाई। रात को जब हम यहाँ से गुजरते हैं ना, तो पता नहीं क्या होता है, एक मतलब डर सा रहता है।
यहाँ पे ये मजे हैं भाई गांव में। ये देखे ना, इस साइड ये गल चुका है बहुत पूरा, और उसके बाद हमने इसको थोड़ा चेंज करके यहाँ पे लगा दिया ताकि वो गिरने वाला है। और हमारे घर में भी ये एक ट्री है जो पहाड़ खांजमाली फाउंडेशन वालों ने लगाई थी। ये है मेरी बाइक। हाँ भाई, तो ये है हमारे गांव की पूरी व्यू, और ये हमारे घर का टेरेस है, और इस तरफ आपको नसीर भाई दिखाएगा। और ये है हमारे पूरी गांव। ये पूरा ओवरव्यू आपको दिखा रहा हूँ। क्या सीन है यार। ये यहाँ पे गर्ल्स स्कूल है जो बिल्कुल तबाह हालत में। देखेंगे कैसे कैसे टूटी फूटी है, बिल्कुल तबाह हालत में। और ये ओपन स्कूल है। तो भाई ये है यहाँ के खस्ता हाल घर। यहाँ पे हम पहले यहाँ पे रहते थे, हमारा घर पहले यहाँ पे था। अब हम यहाँ से उस तरफ नए घर में शिफ्ट हो चुके हैं। यहाँ पे था हमारा पुराना घर, अब वो हो गया है एंड। अब सब नए घरों में शिफ्ट हुए हैं या शहरों में शिफ्ट हुए हैं। यहाँ पे आते हैं ईद के लिए 1-2 दिन। ये देखें भाई, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। अभी तो दिन है, मैं रात को आऊँगा तो क्या होगा।
तो गाइस अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिएगा, फिर मिलते हैं एक नए व्लॉग में। मेरे चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, लाइक करें, कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम।